वाह बच्चों, ये क्या है देखिए। दोस्तों ये देखिए क्या है, ये तो कैप्टन मार्वल है। वाह, ओ ये क्या है, देखते हैं इसको। ओ वाह, ये तो एक बेबी डॉल है। ओ वाह, कितनी अच्छी लग रही है ये। चलिए दोस्तों देखते हैं आगे क्या है। ओहो वाह, ओ ये क्या, ये तो एक मिनी जंगल है। ओ इसमें शेर भी है और बब्बर शेर भी है और गेंडा और बियर भी है। ओ ये क्या है, ये तो एक ड्रैगन है। ओहो, बहुत डरावना लग रहा है ये दोस्तों। वाह, ये क्या है, ये तो एक होम है। और ये क्या है दोस्तों, वाह, ये तो फरारी कार है। स्काई ब्लू कलर की कार, ग्रीन कलर की भी कार है और रेड कलर की कार है। वाह दोस्तों, कितना अच्छा लग रहा है दोस्तों। और ये क्या है दोस्तों, वाह, ये तो एक ऑटो रिक्शा है। और आगे देखते हैं दोस्तों, ये क्या, ये तो एक डंपर है। कितना बड़ा डंपर है दोस्तों। और ये क्या, ये तो एक एरोप्लेन है दोस्तों। और ये कितना बड़ा एयरबस नाम है इसका दोस्तों। ये क्या, ये तो एक डंपर है। ओहो दोस्तों, कितना शानदार लग रहा है ये। वाह, चलिए देखते हैं अब क्या हो सकता है। और ये देखने में काफ़ी अच्छे लग रहे हैं दोस्तों। ओहो, क्या बात है दोस्तों, चलिए देखते हैं। वाह दोस्तों, ये क्या है दोस्तों, वाह, ये तो एक टर्टल है, कछुआ, मिनी कछुआ। आओ इसको देखते हैं, चला के देखते हैं, कोशिश करेंगे इसको दोस्तों। ओहो वाह, कितना अच्छा कलर लग रहा है इसका। चलिए दोस्तों इसको लेके चलते हैं साइड में और चला के देखते हैं इसको। चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। और यहाँ पे इसको हम ऑन करेंगे। चलो, और ये चल गया। ओहो वाह दोस्तों, देखिए कितना अच्छा लग रहा है ये। वाह दोस्तों, ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है दोस्तों। ओहो, कितना क्यूट है ये, क्यूट लग रहा है ये दोस्तों, देखिए। ओहो वाह, चलिए चलिए चलिए। ओहो, क्या कितने अच्छे तरीके से गर्दन घुमा रहा है दोस्तों। ओहो वाह, ये देखिए। ओहो, कितना अच्छा लग रहा है। ओह, ये हमारे प्यार से डंपर आ चुके हैं। अब देखते हैं अब क्या मिलता है। ओहो, ये क्या है, वाह दोस्तों, ये तो एक डोल है। चलिए इसको लेके चलते हैं, आइए। चलो यहाँ पर चलिए चलिए, आओ यहाँ चला के देखेंगे इसको। ऑन करते हैं इसको। ओहो, ये तो घूम नहीं रही है। ओह, रुकिए रुकिए रुकिए, इसकी ढक्कन निकालते हैं पहले और इसको चलाते हैं। ओह वाह, देखिए दोस्तों कैसे घूम रही है ये। और इसके कलर भी है, डिजाइनिंग बन रही है इसकी दोस्तों। ओहो वाह दोस्तों, क्या बात है, हमारी प्यारी सी गुड़िया नाच रही है, देखिए। और लाइट कितनी अच्छी लग रही है इसके ऊपर। ओहो, घूमती रहो घूमती रहो। ओह वाह, चलिए दोस्तों आगे देखते हैं क्या मिलता है हमको दोस्तों। ओहो, ये तो हमारे डोल है और ये बेबी डोल है हमारी। चलिए अब ये क्या, वाह दोस्तों, ये देखते क्या। ओहो, ये तो एक डक है। चलिए दोस्तों इसको हम चला के देखते हैं आगे। चलिए चलिए, आइए आइए, चलिए। ओहो, कितनी अच्छी लग रही है ये। चलो इसको यहाँ रखते हैं, अब इसको ऑन करके देखते हैं चलेगी कि नहीं। चलो कहाँ से ऑन होगी ये। ओहो, इधर से। चलो ऑन हो जाओ। ओहो, क्या बात है दोस्तों, देखिए क्या प्यारी सी घूम रही है ये। ओ, खड़ी हो जाती है तो। चलो राउंडिंग राउंडिंग लगा रही है ये दोस्तों। चलिए दोस्तों अब देखते हैं आगे ये क्या है। हमारे प्यारे टॉयज हैं ये, और ड्रैगन भी है ये। ओहो, और ये हमारा मिनिमम है। ओहो, ड्रैगन को गुस्सा आ गया दोस्तों। ओह ये देखिए, अब इसने तेजनेस करना चालू कर दिया है। ओहो ओहो दोस्तों, वाह दोस्तों, अब ये, ओहो क्या इसकी रोर है। चलिए अब ये क्या आ रहा है। ओ वाह, इसने तो होम को भी गिरा दिया दोस्तों। अब ये क्या करेगा देखते हैं आगे। हाँ, छोड़ दो हमारी गुड़िया को, छोड़ दो हमारी गुड़िया को। लेकिन ये छोड़ेगा नहीं, इसने बोल रखा है अब मैं तोड़ूंगा। ओ नहीं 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 नहीं। ओ वाह दोस्तों, देखिए ये हमारा तेज नेस कर रहा है। अब ये हमारी कैप्टन मार्वल को कुछ नहीं करिएगा, लेकिन ओ नो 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 नो। ओ उसने तोड़ दिया और ये हंस भी रहा है। ओहो, अब क्या करेगा ये। ओहो, ये क्या कर रहा है। नो, हमारी प्राणी को मत तोड़ो। नो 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 नो। ओहो वाह दोस्तों, देखिए इसने अब ये तेजनेस करना चालू कर चुका है ये। और ये क्या जा रहा है अब ये। ओहो, अब ये एरोप्लेन को भी तोड़ सकता है, देखते हैं कैसे तोड़ेगा ये। ओ वाह दोस्तों, देखिए हिला दिया उसको पूरा। अब ये डंपर के पास जा रहा है, डंपर को भी तोड़ने की कोशिश कर रहा है। अब इसने ओहो तेजनेस कर दिया सारा।
ओ वाओ दोस्तों देखिए, इसने सारा तेज तेज कर दिया है। अब ये कहाँ जा रहा है? नो नो नो, ये टूटेगी नहीं, मजबूत गाड़ी है। देखिए तोड़ने की कोशिश कर रहा है। अब ये कहाँ जा रहा है दोस्तों? देखिए वाओ, कितना खूबसूरत लग रहा है दोस्तों। देखिए ओहो वाओ। अब ये क्या करेगा? चलिए चलिए देखते हैं इसको आगे। अब और निखिल, इसने सब तेज तेज कर दिया। देखो हमारे कैप्टन मार्बल और हमारी प्यारी बेबी डॉल को कहाँ इसने ढकेल दिया है, और हमारे प्यारे टॉयज एनिमल्स को कहाँ कर दिया इसने, और इनका क्या हाल हुआ देखते हैं। ओहो दोस्तों, बहुत गंदा हाल किया इन्होंने। चलिए दोस्तों, अब सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए वीडियो को।